साथ मौजूद है वो लड़का जिसने अपनी बहन के कहने पर उसके ही शोहर को ख़त्म कर दिया बात करते हैं इसे क्या मामला थे और क्यों उसने ऐसा किया नाम क्या तुम्हारा वैस। वैस। अब आ, ये जो इन्वेस्टिगेशन की चीज़ें सामने आई कि तुम्हारा और तुम्हारी बहन का कुछ गलत मामला था सच है जी सच है ये सोच कर भी इंसान की रूह कांप उठती है तुम लोग कौन लोग हो यार था ये सिलसिला तुम्हारा एक एक साल एक साल से से हम्म इसका तुम्हारी जो बहन का जो उसको पता था नहीं नहीं पता किसी को भी नहीं यही वजह तो नहीं थी कि इसलिए तुम दोनों ने मिलकर खत्म कर, कर दिया उसे नहीं ये नहीं थी। तो फिर क्या हुआ क्या क्या मसला चला तुम्हारा हम मुझे उसके शोर की टाँगों में गोलियाँ मारने गए थे मैं और मेरे साथ दो दोस्त हैं क्यों कितना सौ हो गया तुम्हारी बहन की शादी तीन चार साल हो गए कितने बच्चे हैं उसके दो बच्चे हैं जी दो बच्चे हैं अच्छा तो फिर क्या मामला था क्या तुम्हारा एक एक मोबाइल मिला पुलिस को उसमें सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ एक सिम में सिर्फ तुम्हारा और तुम्हारी बहन के रबते हैं हाँ जी वो मैंने सिम ली थी उन्हें और मोबाइल उसका शोर ने दिया था कि तुम अपने घर पास कर दिया था अच्छा हमें पता चला है कि तुम्हारी बहन को किसी और ने ले लिया था और उस किसी और ने पाला है आप लोगों के पास नहीं पली बड़ी हाँ जी वो हमारे पहचान हम वाले थे अच्छा? उन्होंने ही पाला था बचपन से ले लिया था तुम्हारी बहन हाँ जी हमें पंद्रह बीस साल बाद पता चला था कि वो तुम्हारी बहन है हाँ जी। हाँ जी। थे आप सगे माँ से हाँ जी

वो तो फिर ठीक कहता था, था ना कि मत आओ तुम लोग हो सकता है उसको अंदाज़ा हो गया हो कि तुम लोगों का मामला हालात ठीक नहीं है नहीं ऐसी किसी किसी को भी इस बात का नहीं था पता जी किसी को भी इस बात का नहीं था पता किस बात का नहीं था पता हमारे था। ताल्लुक का क्या हमारे ताल्लुक का किस किस के ताल्लुक का मेरा और मेरी बहन का

अच्छा। पर मैं जब अपने दोस्तों के साथ गया मैंने शुरू कर दी है। तुमने ही गोली हाँ जी गोलियाँ तुमने चलाई थी नहीं मेरे साथ जो लड़का था उसने चलाई थी। तो जब ये जो हमें ने ने बताया कि पूरी है सिम के जरिए तुम्हारी शोहर को भेजने वाली बाहर वही थी उसको पता था

वो के से निकले तब उस अच्छा उससे पहले क्यों अपने बहनोई को तुमने इससे पहले भी ज़ख्मी किया क्यों वो मेरा और उसका झगड़ा हुआ था तो तब छुपके तब भी छुपके मारा था उसे उसको नहीं पता था किसने मारा है। ना सा देख सकते हैं कि एक एक, एक लड़का इसका तीन ही बहन के साथ गलत मामला थे और ये बार बार उसके शोहर को उस तरफ़ हमले कर रहा था उसको ख़त्म करने की कोशिश कर रहा था और अब आपके सामने ऐसे सामने मामला तो खत्म करने के बाद कब बताया पर तुमने अपनी बहन को तुमने खत्म कर दिया उसको अगले दिन बता दिया था हम्म अगले दिन बता दिया था अगले दिन बता दिया था क्या बताया था उसे उसने मुझसे पूछा कि तुमने कहा कल पूछया था सारा बच तुम मायजे तूने नहीं किया खात मेरी कसम बच्चों की कसम खा मेरी कसम कहा खिलाफ कसम दी उसने मुझे तो मैंने बता दिया कि हां लड़के ने उसकी तरफ पे गोली मारनी थी झटका लगने की वजह से वो, वो पे अच्छा। तो फिर चालीस पचास दिन तक उसने किसी को नहीं बताया नाजन जब उसकी बहन ने इसको बता दिया था इसके इस भाई ने अपनी बहन को बता दिया था तो चालीस पचास दिन तक वो बहन जो है उसने किसी को नहीं बताया बल्कि वो खुद कह रही थी कि मेरे मुझे केस का मुदेघन आया जाए और बड़े बड़े अफसरान के सामने पेश होती रही है वो कि जी मेरे केस की तफ्तीश सही नहीं हो रही और मेरे म के जो ख़त्म करने वाले उनको नहीं पकड़ा जा रहा हालांकि वो जानती थी सब कुछ कि क्या मामला है क्या नहीं है जब पुलिस ने तफ्तीश की तो तमाम चीज़ें सामने आई कि उसमें ये दोनों बहन भाई इन्वॉल्व हैं और इन दोनों के मामला भी ठीक नहीं हैं भरा अल्लाह तला रहम करे जी तुम्हें रहम ही आया वो शख्स हाफ़ कुरान था उस बेचारे का क्या कसूर था वो तो जानता भी नहीं था कि तुम लोगों के आपस के मामला क्या, क्या हैं फिर भी तुम्हें इस पर इतना गुस्सा था करें मैं उसको मारने मुझे बड़ा दुख है इस बात का वो इस दुनिया में नहीं ये तो जब आपने पहले उसको मारा पहले भी उसको जख्मी किया कितनी गोलियाँ मारी थी चार लगी थी उसको बच गया था बेचारा पहले भी तुमने उसको तकलीफ दी और फिर उसके आमने सामने घूमते भी रहे सारे मामला थे उसी की बीवी के साथ गलत मामला भी करते रहे सारे ऐसे ही बोल दो ना तो तो बस तो। इसका मतलब तो फिर यही हुआ ना कि तुम्हें गुस्सा एक ही चीज़ का था कि बस तुम उसको मिलना चाहते थे पहले भी तुमने उसको अब मासूम बन रहे थे पर अच्छा इसमें सारे मामले में तुम अकेले कसूर आ कि कोई और भी तुम्हारे साथ शरीक है ज्यादा कसूर मेरा ही है और उसके साथ उसका कसूर है जो मेरे साथ लड़के पड़े मेरे पर थोड़ा कसूर बन किन का? का थोड़ा कसूर मेरी बहन गया वजह कौन बनी है सारे मामले वजह बचे थी पर बहन के कहने भी जो है सब कुछ बात करने आए थे जी बहन के कहने पर भाई ने अपने बहनोई को और बीवी ने अपने भाई के हाथों अपने शोहर को खत्म करवा दिया और इनके अपने भी मामला ठीक नहीं थे तो वो इंसान सोच भी नहीं सकता क्योंकि वाकई इस हद तक कोई जा सकता है भर किस डगर चल पड़े हैं ये लोग अल्लाह तैल ऐसे मामला से ऐसे लोगों से हम सबको बचाए और यही दुआ है कि अल्लाह हम सब रहम गरम और फजल फरमाए ऐसी बीवियों से गलत बीवियों से कामों को और गलत कामों से बीवियों को ऐसे मामला जो ऐसे लोग जो रिश्तों के हो तो कल तो उसका ख्याल नहीं रखते ऐसे लोगों से भी अल्लाह तला को बचाएँ आप जा रहे हैं खुश रहें हमारे ऑफिस हैं और रहा मसल सुनाए मुझे जा दीजिए अल्लाह हाफ़